ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍ ପିଲାମାନେ କେମିତି ଅଛ ସବୁ? ଆଶା କରୁଛି ଭଲରେ ଥିବ। ଆଚ୍ଛା ପିଲାମାନେ, ଏବେ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି କରୋନା ମହାମାରୀ ଯୋଗୁଁ ଆମେ କୁଆଡ଼େ କେହି ଯାଇପାରୁନାହାନ୍ତି। ଆମର ସବୁ ବ୍ୟବସ୍ଥା, ଶିକ୍ଷା ବ୍ୟବସ୍ଥା, ଆମର ଦେଶର ପରିସ୍ଥିତି ମଧ୍ୟ ଏବେ ସଙ୍କଟାପନ୍ନ ଅବସ୍ଥାରେ ରହିଛି। ତେଣୁ ଆମେ କ'ଣ କରିଛେ, ଅନଲାଇନ୍କୁ ଏକ ମାଧ୍ୟମ ରୂପେ ବାଛି ନେଇଛୁ। ତା ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ କିଛି ଶିକ୍ଷାଦାନ କରିବା, ତୁମମାନେ ଶିକ୍ଷା ଗ୍ରହଣ କରିବ। ତ ଦୀର୍ଘ ଦିନ ପରେ ଆମେ ଏହି ନୂତନ ପ୍ରକ୍ରିୟାଟି ଆରମ୍ଭ କରିଛୁ, ଯାହାଫଳରେ କି ଆମେମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଶିଖିପାରିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତେଣୁ ପିଲାମାନେ, ତୁମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କ୍ଲାସ୍ 6କୁ ମୁଁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ତାପରେ ଆମେ ଆଜି ପଢ଼ିବାକୁ ଯିବା। ପ୍ରଥମ ଅଧ୍ୟାୟ ତୁମର ଅଛି ଆମ ପୃଥିବୀ। ଠିକ୍ ଅଛି ପିଲାମାନେ, କ'ଣ ପଢ଼ିବା ଆଜି? ଆମ ପୃଥିବୀ, ଆମ ପୃଥିବୀ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା ଆମେ ପ୍ରଥମେ ବୁଝିବା, ତାପରେ ଆମେ ବିଷୟ ଭିତରକୁ ଯିବା। ପ୍ରଥମେ ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ଟିପ୍ପଣୀ ଟିକେ ଜାଣିବା, ତାପରେ ଆମେ ବିଷୟ ଭିତରକୁ ଯିବା। ଆଚ୍ଛା ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ପିଲାମାନେ, ଦେଖ ପୃଥିବୀରେ ଯେତେ ପ୍ରକାରର ଉଦ୍ଭିଦ କିମ୍ବା ପ୍ରାଣୀ ଦେଖାଯାଉଛନ୍ତି, ସେମାନେ ସାଧାରଣତଃ କେଉଁଠି ଦେଖିବାକୁ ମିଳନ୍ତି? ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳନ୍ତି। ବୁଝିହେଲା ପିଲାମାନେ? କ'ଣ କହିଲି, ପୃଥିବୀରେ ଯେତେ ପ୍ରକାର ଉଦ୍ଭିଦ କିମ୍ବା ପ୍ରାଣୀ ଦେଖାଯାଉଛନ୍ତି, ସେମାନେ ସବୁ ଏଇ ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳନ୍ତି। ଆଚ୍ଛା ତ ଯେହେତୁ ସେମାନେ ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ରହୁଛନ୍ତି, ତାପରେ ସେମାନଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା ମଧ୍ୟ କିଛି ଅଛି। କାରଣ ଆମର ଯେମିତି ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, ସମସ୍ତ ଉଦ୍ଭିଦ ଏବଂ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। ତେଣୁ ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ରହୁଥିବା ସମସ୍ତ ଉଦ୍ଭିଦ ଓ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ ପୃଥିବୀ ଆମର କିଛି ସଂରଚନା କରିଛି ହେଲା। ଅର୍ଥାତ୍ ପୃଥିବୀର କିଛି ଅବଦାନ ଆମ ପ୍ରତି ରହିଛି। କ'ଣ? ଯେମିତି ଆମେ କହିପାରିବା ପିଲାମାନେ, ଆମକୁ ଶ୍ୱାସକ୍ରିୟା କରିବା ନିମନ୍ତେ କ'ଣ ଦରକାର? ବାୟୁ ଦରକାର। ଆମର ଶୋଷ ଅର୍ଥାତ୍ ତୃଷା ନିବାରଣ କରିବା ନିମନ୍ତେ କ'ଣ ଦରକାର? ଜଳ ଦରକାର। ଆମେ ରହିବା ପାଇଁ କ'ଣ ଦରକାର? ବାସସ୍ଥାନ ଦରକାର। ଖାଇବା ପାଇଁ କ'ଣ ଦରକାର? ଖାଦ୍ୟ, ବାସସ୍ଥାନ। ତ ଏଇଭଳି ଆମର ଅତ୍ୟାବଶ୍ୟକ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକ ଆମେ କୋଉଠୁ ପାଇଥାଉ? ଏ ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରୁ ପାଇଥାଉ। ତେଣୁ ପିଲାମାନେ, ଆମର ଯେତୋଟି ବି ଗ୍ରହ ଅଛନ୍ତି, କେତୋଟି ଗ୍ରହ ଅଛନ୍ତି ତମେ ଜାଣିଥିବ? କେତୋଟି ଅଛନ୍ତି? ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଜାଣିଥିଲୁ 9ଟି ଅଛନ୍ତି ଥିଲେ, ଏବେ ଆମେ ପ୍ଲୁଟୋଟିକୁ କ'ଣ କରୁଛୁ? ଗ୍ରହ ରୂପେ ଗଣନା କରୁନା। ତେଣୁ ଆମେ ଏଇଠି ଏଇ ଯେଉଁ ପୃଥିବୀ ଗ୍ରହଟିକୁ ଆମେ କହିଲେ, ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ସେଇଥିରେ କ'ଣ କରିବା, ଅନ୍ୟ ଗ୍ରହମାନଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା ଅର୍ଥାତ୍ ଅନ୍ୟ ଗ୍ରହମାନଙ୍କ ଠାରୁ ଯଦି ଆମେ ପୃଥିବୀକୁ ଯଦି ତା ସହିତ ତୁଳନା କରିବା, ତାହେଲେ ଜାଣିବା ଯେ ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ କେବଳ ଜୀବନ ସମ୍ଭବ ହୋଇପାରୁଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ଜୀବଜଗତ ବଞ୍ଚି ରହିଛି। ଜୀବଜଗତ ମାନେ ଆମେ ଜାଣିଥିବା କ'ଣ? ଉଭୟ ଉଦ୍ଭିଦ ଏବଂ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଗଠିତ ଜୀବଜଗତ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତେଣୁ ଏଇଠି କ'ଣ ପାଇଁ ସମ୍ଭବ ହେଇଛି ଜୀବନ, ସେଟା ଆମେ ପଢ଼ିବା। ଆମକୁ ପୃଥିବୀ କ'ଣ କ'ଣ ଦେଇଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ପୃଥିବୀରେ କ'ଣ କ'ଣ ଆମ ପାଇଁ ଉପଲବ୍ଧ ଅଛି, ତାକୁ ଜାଣିବା। ମୁଁ ମୁଖ୍ୟ ଜିନିଷ ଦେଖ ପିଲାମାନେ କହିଲେ, ବାୟୁ, ଜଳ, ଖାଦ୍ୟ, ବାସସ୍ଥାନ। ତ ଏଇଗୁଡ଼ା କୋଉଠି କୋଉଠି କୋଉ କୋଉ ଅବଦାନରୁ ଅର୍ଥାତ୍ କ'ଣ କ'ଣ ଥିବା ଯୋଗୁଁ ଆମେ ଏଇଗୁଡ଼ା ପାଇପାରୁଛୁ? ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ଜଳ ପାଇଁ ଆମର ଜଳର ଉତ୍ସ ରହିଛି, ତମେ ଜାଣିଥିବ ସାଗର, ମହାସାଗର, ଝରଣା, ପୁଷ୍କରିଣୀ, ନଦୀ ଜଳ, ତା ସହିତ ଭୂଗର୍ଭସ୍ଥ ଜଳ, ବରଫ ଆକାରରେ କିଛି ଜଳ ମାନେ କ'ଣ ସଞ୍ଚିତ ହେଇକି ରହିଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ଗଚ୍ଛିତ ହେଇକି ରହିଛି। ସେଇଭଳି ପିଲାମାନେ, ଆମକୁ ବାସସ୍ଥାନ ଆମେ କୋଉଠି କରୁଛୁ? ମାଟି ଉପରେ, ଅର୍ଥାତ୍ ଆମେ ଯୋଉଠି ବସବାସ କରୁଛୁ ସେଟା ମୃତ୍ତିକା ଉପରେ କରୁଛୁ। ମୃତ୍ତିକାରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ କିଛି ଫସଲ ଉତ୍ପାଦନ କରି ଆମେ ଖାଦ୍ୟକୁ ପାଇପାରୁଛୁ, ଆଉ ବାୟୁମଣ୍ଡଳରୁ ଆମେ ବାୟୁ ପାଉଛୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆମକୁ ପୃଥିବୀ ଦେଇଛି ଦେଖ ପିଲାମାନେ କ'ଣ, ମହାସାଗର, ସମୁଦ୍ର, ନଦୀ, ଝରଣା, ପୁଷ୍କରିଣୀ, ଭୂଗର୍ଭସ୍ଥ ଜଳ, ଖାଦ୍ୟ ପାଇଁ ଖାଦ୍ୟ ଉପକରଣ ଅର୍ଥାତ୍ ଉଦ୍ଭିଦ ଯେଉଁଟା ଆମେ କହୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁଥିରେକି ଆମେ ମୁଖ୍ୟ ସବୁ ଖାଦ୍ୟ ପଦାର୍ଥ ପାଇଥାଉ, ତା ସହିତ ଆମକୁ ବାୟୁମଣ୍ଡଳରୁ ବାୟୁ ମିଳୁଛି, ଆଉ ବାସସ୍ଥାନ ପାଇଁ ଆମେ ମୃତ୍ତିକା ଉପରେ ବାସ କରିକି ରହୁଛନ୍ତି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏଇଭଳି ଆମକୁ କ'ଣ ହେଉଛି, ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଅବଦାନ ଆମ ପୃଥିବୀ ଦେଇଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ତାର ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ଏଇଗୁଡ଼ା କ'ଣ ଉପାଦେୟ ବସ୍ତୁ ବା ପଦାର୍ଥ ଆମେ କହିପାରିବା, ବା ପ୍ରାକୃତିକ ଜିନିଷ କହିପାରିବା। ଆଚ୍ଛା ତାପରେ ଆମେ ଜାଣିବା ପାଇଁ, ଯେହେତୁ ପୃଥିବୀ ଆମକୁ ଏତେ ସବୁ ଦେଇଛି କିମ୍ବା ଆମେ ପୃଥିବୀରେ ବସବାସ କରୁଛୁ, ତେଣୁ ତା ବିଷୟରେ ଆମେ ନିହାତି ଜାଣିବା ଦରକାର। ତେଣୁ ଆମେ ଏଠି ଦେଖିବା ପିଲାମାନେ, ପୃଥିବୀ ବିଷୟରେ ଗୋଟେ ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ଟିପ୍ପଣୀ ଯଦି ମୁଁ ଲେଖିବି, ଅର୍ଥାତ୍ ସମ୍ୟକ ଧାରଣା କାହା ଉପରେ, ପୃଥିବୀ ଉପରେ ସମ୍ୟକ ଧାରଣା ଦେଲେ କ'ଣ ହେବ,
देखो पिला प्रथम पॉइंट अच्छे देख समग्र विश्व रे अर्थात जदि आम संपूर्ण विश्वटी को अनुध्यान करवाचार को ना तो आम जाना जे केवल पृथ्वी पृष्ठ से कौन है जीवन संभव हो पार ठीक अच्छे तेरे समग्र विश्व रे केवल पृथ्वी पृष्ठ से जीवन संभव हो पार एटा गोटे पॉइंट अच्छा ये मुझे लिखी दौ पा मैंने समग्र विश्व रे अद्यावधि अर्थात ए पर्यंत पृथ्वी पृष्ठ रे जीवन संभव हो पार अर्थात जीव जगत बंची कहने समग्र विषय अद्यावधि अर्थात ए पर्यंत केवल पृथ्वी पृष्ठ रे जीवन संभव हो पार ठीक अच्छे अन्य ग्रह गुड़ी के ऊपर कौन चलती कौन अनुध्यान चली अर्थात वैज्ञानिक मैंने रिसर्च कर तो से पर्यंत पृथ्वी भाई सुविधा सुजोग कौन सी ग्रह से मिल पारि ना ठीक अच्छे एपर्तंत रिसर्च आम कौन हो जारी रही अच्छा दूरता अनुसार पृथ्वी केतम स्थान अच्छे सूर्य ठार् आम जाना दूरता अनुजाई के तृतीय स्थान अच्छे दूरता अनुसार सूर्य ठारू पृथ्वीर स्थान तृतीय ठीक अच्छे प्रथम किए द्वितीय किए तापर तृतीय पर पृथ्वी पर कौन कौन अच्छे से जानते ठीक अच्छे तापर पृथ्वीर वायुमंडल ही केवल मुक्त अम्लजान मिल पाए यहाँ सब मुख्य पॉइंट पे पृथ्वीर वायुमंडल पृथ्वीर वायुमंडल केवल मुक्त अम्लजान मिलता है अर्थात मिले ठीक अच्छे तापर पे पृथ्वीर तुम मैंने जाथ तीन भाग जल गोटे भाग स्थल तो पाखापाखि जदि आम देखा आम कहीपर जे पृथ्वी पृष्ठ के सतुरी शतकड़ा ठीक अच्छे सतुरी शतकड़ा जल भाग रही ठीक अच्छे अच्छा पृथ्वी पंचम बृहत ग्रह भाव परिचित ठीक अच्छे अर्थात जदि आकार अनुजाई देखा पृथ्वी केत नंबर स्थान पंचम स्थान अर्थात पंचम बृहत पंचम बृहत ग्रह भाव परिचित किए पृथ्वी भाव परिचित पृथ्वी पंचम बृहत ग्रह भाव परिचित ठीक अच्छे पे अच्छा आम ये कौन एट साधारण कथ आम जानले आम जान पृथ्वीर आकार किपरि सीए तार गति करुच्ची कि ना से जीवजगत किपर संभव हो पार एगुड़क सब आम जाना ठीक अच्छे तो ये देख पे लिखुची पृथ्वीर आकार तुम जानव आम जो ग्लोब देखी ग्लोब देखी आम जाना जो पृथ्वी कहते गोल देखा जाए कितु पे जदि भलसे अनुध्यान करवा टे सामान्य कौन तार मेरु पाखे टे चेपटा था ठीक अच्छे तेणु तार आकार कौन जदि कह आकार गोल ना चेप समतल ना चेपटा आकार आकार कौन पे कहले जदि आम मन कर पृथ्वी ठीक अच्छे पे मन कर पृथ्वी मुझे ठीक अच्छे पे अच्छा जदि आम पृथ्वीर गोटे क्षुद्र अंश ना आम देख पे आम एम गोटे उपाय जानवा मन कर क्षुद्र अंश मैंने युद्ध ये ना
किंबा नले आमे जो बसवास करू छु हम पृथ्वी पृष्ठ ऊपर रहू छु अच्छा जेहेतु हम पृथ्वी पृष्ठ रहू छु देखि दिया हमर पूरा जदि हम गोटे सीधा साधा हम गोटे जगह छिड़ा के हम देखिबा किछि बाट पर्यंत हम कोन हबो समतल देखा जइबो ता अर्थ पृथ्वी रो अति क्षुद्र अंश टी कोन हमकु समतल देखा जाय किंतु जदि मु एइठु एति कोन अंश देखिली ताले एटा समतल देखाबा किंतु संपूर्ण जदि मु पृथ्वी रा देखिबी बाहर पटे जदि देखिबी ताले एटा देखो पिला माने कोन देखा जाउची मते गोल देखा जाउची किंतु जदि ताको आमे देखिबा आउ टिके जदि भलसे अनुधान करिबा मते मेरुपा को जाय परदिनी तने तापर हमर कोन वैज्ञानिक मान अनुधान करी कहै छथि जे तार मेरु टिक निकट रे टिके कोन चेप्टा थाए जा पर कि पृथ्वी टि सामान्य चेप्टा हे कि ठीक अछि अच्छा तो एबे हम देखिबा पृथ्वी गति करे कि नाही आकार जानिगे आकार कोन पिला माने सामान्य चेप्टा ठीक अछि संपूर्ण गोल में सामान्य चेप्टा पृथ्वी गति करे कि नाही देखो पिला माने आमे एबे जे पृथ्वी पृष्ठ रे जे वास करते हमहु जणा पडनि जे पृथ्वी गति करू छै ठीक अछि मु गोटे एक उदाहरण जे तुम जानि परियो मन कर आमे गोटे ट्रेन रे जाउ छै कोथरे ट्रेन रे बसी के यात्रा करू छै ठीक अछि त जदि हम ट्रेन रे बसी यात्रा करते देखि त हम जदि माने रेलवे ट्रैक रे हमर ट्रेन चलथिबो अन्य पार्श्व रे बा आउ गोटे ट्रैक रे जदि ट्रेन रे छिडा हेथिबो ताले हम कोन जणा पडियो आमे गति करू छै जणा पडियो नचेत से भीतर से पट ट्रेन टी गति करू छै जणा पडियो ठीक अछि किंतु जदि दुईटी जगह ट्रेन गति करथाय एपट दिगर एटा सेपट दिगर सेटा त प्रत्येक रो गति जदि दुईटी जगह वस्तु जदि अर्थात दुईटी जगह ट्रेन जदि गति करथाय ताले हमहु जणा पडियो नि जे ए दुईटी ट्रेन गति करू छै बोली कारण ए जो हम कहजनि आ भीतर जो तुलना करा जाय गति रे तो ठीक अछि तेणु आमको सेई मोमेंट रे अर्थात सेई अवस्था रे जणा पड़े नै जे ट्रेन गति करछु सेई करि पिला माने पृथ्वी हमर अति क्षिप्र वेगर गति करछु अर्थात प्रबल वेगर गति करछु जाउ आमर मध्ये किछि गति रहिछि जा फल रे कि पृथ्वी गति करथले मध्ये आमको जणा पड़ु नै ठीक अछि जदि आमे मन कर आमर एटा रहिछि पृथ्वी आमे आउ गोटे ग्रह रे किबा विश्व रे आमे जाय जे कि बाहर रहिके जदि देखिबा ताले आमको हुए तो पृथ्वी गति करू छै जणा पड़ि पारे कारण पृथ्वी गति करू छै तो हुए तो नै आमको जदि हम एउटो बाहर रहि के जदि देखिबा ताले आमको जणा पड़ियो कोन पृथ्वी गति करू छै ठीक अछि पिला माने त मु कोन कहली आमे जेहेतु या ऊपर रहउ छथि हमर गति रहै छै प्लस कोन पृथ्वी रो गति रहै छै त हमको जणा पड़ो जदि हम बाहर जाय के स्थिर भाव जदि अनुध्यान करबे त जानिबा जे पृथ्वी गति करू छै ठीक अछि तेणु पृथ्वी गति करे ना नाही पृथ्वी गति करे किंतु तार गति एत क्षिप्र जे आम ता सहित किसी मात्रा गति करुच्छे आमको कौन हो तार गति जना पड़ ना ठीक अच्छे अच्छा तापर पिला माने आम देखिबा पृथ्वी विषय किसी तथ्य आम जानिबा प्रथम हूँ देख पे कक्षपथ कक्षपथ तार इंग्लीशा हूँ ऑर्बिट कौन कह पे ऑर्बिट तो कक्षपथ क्या कह जाए देख आम कहले जितेटी ग्रह अच्छा से मैंने कौन कर सूर्य चतुपार्श्व कौन हो गति कर ठीक अच्छे सूर्य चतुपार्श्व निर्दिष्ट दूरतार गति करते ठीक अच्छे बुझेगा तेणु मनकर आम पृथ्वी ये रहीकि गति कर ठीक अच्छे तमें कहीपर ए देख सूर्य चारिपाखे पृथ्वी एक निर्दिष्ट पथर गति अर्थात घूर्णन निर्दिष्ट पथर से केवे भी यही पथर टी छाड़ी आउ कड़े जीव ना ठीक अच्छे तेणु यही जो निर्दिष्ट पथ टी आम कौन कह कक्षपथ बोली कह बुझिपाल पे मैंने कौन कहली सूर्य चारिपाखे पृथ्वी एक निर्दिष्ट जो निर्दिष्ट पथर गति करूर्णन करुए कक्षपथ बोली कह ठीक अच्छे तेणु संज्ञा टी तुम लिखिपार पृथ्वी सूर्य चारिपाखे एक निर्दिष्ट पथर घूर्णन कै अर्थात गति कैक आम कक्षपथ कहू ठीक अच्छे तेणु लिखी
पृथ्वी सूर्य चारि पाखरे एक निर्दिष्ट पथरे गति करे एही पथकु कक्षपथ कहते बुझिपाल पे आस अक्ष कौन कहले अक्ष अर्थात एक्सिस बुझे तो अक्ष क्या कह देख आम मन कर कहले एटा पृथ्वी ठीक अच्छे चेप्टा हो गला मन कर पृथ्वी ठीक अच्छे अच्छा आम यहाँ साधारण पे जानवा पृथ्वी सूर्य चारिपाखे घूरवा संगे संगे निज चारिपाखे घूरता अर्थात या चारिपाखे तो घूरे यहीटा जब पृथ्वी से चारिपाखे अर्थात से निजे निजे घूर्णन करे निज चारिपाख ठीक अच्छे तेणु जो पथ देकी अर्थात जो मुख्य रेखा देकी पृथ्वी गति करुए अर्थात घूर्णन करुए अक्ष तेणु आम कह पृथ्वी मध्ये जा काल्पनिक रेखा को केन्द्र कर घूरे जहाँ को कहले अक्ष अर्थात यही आम कौन पे पृथ्वी ये कौन से रेखा ना आम जो ग्लोब कर कि चित्र कर काल्पनिक रेखा निजी जहाँ चतुर्पार्श्व कौन हुए अर्थात जहाँ को केन्द्र कर पृथ्वी घूर्णन करें कह एक्सिस ठीक अच्छे तेणु आम कहले पृथ्वी मध्ये जा काल्पनिक रेखा जहाँ चतुर्पार्श्वर कौन हुए पृथ्वी घूर्णन करे अक्ष कहे ठीक अच्छे लिखी दबा तक से पृथ्वी मध्य जा काल्पनिक रेखा को केंद्र करी पृथ्वी घूरे एही काल्पनिक रेखा को कौन कह पे एही काल्पनिक रेखा को अक्ष ना सीधा सड़क आम पेपर पृथ्वी मध्य जा काल्पनिक रेखा को अक्ष कह जाए ठीक अच्छे ये आज भलसे बुझापर पृथ्वी मध्य जा काल्पनिक रेखा को केन्द्र कर पृथ्वी घूर्णन कै आई काल्पनिक रेखा टाइम कौन कहुए अक्ष कह जाए अर्थात पृथ्वी जो रेखा को केन्द्र कर घूर्णन कैमें अक्ष कह अच्छा तापर आसवा ज्योतिर्विज्ञान ज्योतिर्विज्ञान अर्थ पे कौन ज्योतिर्विज्ञान बुझे पे अच्छा ज्योतिर्विज्ञान इंग्लिश टा कौन अच्छी एस्ट्रोनॉमी ठीक अच्छे अच्छा एस्ट्रोनॉमी अर्थटा बुझे प्रथम देख पे आम ये सब तथ्य गुड़ आमको दि जाए एति ग्रह अच्छा ये एमती घूर्णन कर स्थान सूर्य ठार्क कि सूर्य ठार्क दूरता रही तो से गुड़ा आमको अध्ययन करा पड़े अर्थात रिसर्च करा पड़े तो ताकू से जो रिसर्च कर प्रणाली कौन कह जाए ज्योतिर्विज्ञान कह जाए अर्थात पृथ्वी हालांकिपर महाकाश आकाश विभिन्न वस्तु मान विषय अध्ययन को कौन कह जाए ज्योतिर्विज्ञान कह जाए देखिपर आम महाकाश आकाश विभिन्न वस्तु मान
ज्योतिर्विज्ञान अर्थात एस्ट्रोनॉमी जेमिति हमर पिला माने विज्ञान को साइंस कह जाए ताको जे अध्ययन करंती अर्थात ताको साइंटिस्ट कह जाए किबा ता ऊपर जे रिसर्च करंती ताको साइंटिस्ट कह जाए तने सेई भले एस्ट्रोनॉमी अर्थात ज्योतिर्विज्ञान ऊपर जो माने अध्ययन करंती ताको ज्योतिर्विज्ञानी कह जाए ठीक अछि ताको नाम होछि एस्ट्रोनॉमर अर्थात ज्योतिर्विज्ञानी ठीक अछि जो माने एही सब अध्ययन गुड़ी को समाप्त करथि अर्थात अध्ययन करथि ताको हमें एस्ट्रोनॉमर अर्थात ज्योतिर्विज्ञानी कहथि त सेही भली हमर दुई जन भारत रो प्रसिद्ध ज्योतिर्विज्ञानी हमको ता ना जानबे पड़िबो से होचनि के आर्यभट्ट आउ जने हेले भास्कर ठीक अछि ये होचनि भारत रो दुई जन ज्योतिर्विज्ञानी त एमानक विषय आमे जानिबा ठीक अछि त प्रथमे आमे जो कहिले पृथ्वी रे दिन राती पृथ्वी रा गति जको संभव है अर्थात जेहेतु पृथ्वी गति करूची तने सेतिर आमे को कहबा दिन राती होचे मन कर पिला माने एटा केमदी एटा साधारण एटा जदि पृथ्वी हे एपर मन कर आमे गोटे कैंडल रे जळोची ठीक अछि ताले आमे जदि एई पाखटा रहूची ताले आमको एई साइडटा आलोक देखा जाउची त पटा अंधार जेतळ घुरी घुरी जाय के पट्टा एकड़ पहुंचिबो त सेतळे एकटा लोग जे पट्टा उधर ठीक अछि त एटा साधारण कथा हम मध्ये आगर जानै छी त सेही भली जो हम कहिले पृथ्वी रो गति जको एटा दिन राती संभव होय ताकू प्रथमे के कहिले आर्यभट्ट कहिले ठीक अछि पिला माने के कहिले आर्यभट्ट प्रथम थराई कहिले जेहेतु पृथ्वी गति करूची तने सेटा दिन राती संभव होय ठीक अछि एटा हम लिखि परिबा पृथ्वी रो गति जोगो एठारे अर्थात पृथ्वी रे दिन राती संभव हेउछि दिन राती अर्थात दिन परे राती राती परे दिन आछि ठीक अछि पिला माने अच्छा तापर हम एतिके हम जानले पृथ्वी संपर्क रे तापर हम जानिबा जोडा के हमर मुख्य पॉइंट पृथ्वी रे जो हम प्रथम रूप कहिले जीव सत्ता संभव होइ पर जे अर्थात जीव जगत देखा जाय छि तार कारण कोन आउ अन्य कोनसी ग्रह रे काहे कि नहि आ पृथ्वी रे काहे कि जीव जगत बंचि रहै छि देखो पिला माने मु प्रथम रूप कहै छि हमर अत्यावश्यक सामग्री अर्थात अत्यावश्यक जिनिस गुडी को हमको पृथ्वी हमको जोगै दै छि ठीक अछि अर्थात हमर पृथ्वी हमको हमर अत्यावश्यक जिनिस गुडी को जोगै दै छि जा फरे किंबा नले हम अलग उपाय कहले कोन हबो गोटे जीव जगत बंचि रहिबा पई जहां जहां आवश्यक सेटा हम पृथ्वी रे देखै मिले ठीक अछि अर्थात पृथ्वी रे सेटा रहै छि सो दैट किबा सेही दि पाई सेही कारण जो पृथ्वी रे जीव जंतु बंची रह छथि ठीक अछि तेनो आमे एटी गोटा पॉइंट आलोचना करबा देख पिला माने पृथ्वी रे जीव सत्ता अर्थात जीव जगत बंची रहबार कारण काहे कि जीव जगत संभव होय छि प्रश्नटी कोन पृथ्वी रे जीव जगत केम कारण जो बंची रह जने नले बंची रहिबार कारण त कोन कोन थिबा जको हमर पृथ्वी रे जीव जगत संभव होय छि मुख्य प्रथम पॉइंट रहूची तापमात्रा देखो पिला माने पृथ्वी रे एभली तापमात्रा अनुभूत हुए जहा कि कोन होय छि जीव जगत पई ताकू कोन होय छि तार बंचीबा पई सेटा उपकृष्ट अर्थात उत्कृष्ट होइतो ठीक अछि कौन कहले पिला हमें उत्कृष्ट होता है तेणु यही जो तापमात्रा कथा में जो अन्य ग्रह विषय चिंता करवा हुए तो से ग्रह आइदर अत्यधिक अत्यधिक तापमात्रा थी नचे अति कम बहुत कम तापमात्रा थी जहाँ फल जो अत्यधिक तापमात्रा कौन है कौन हम अधिक गरम हम आम से बची पारा ना यहाँ गोटे पॉइंट जदि कम तापमात्रा हम तो अत्यधिक थंडा अनुभूत हम जहाँ फल आम से बची पारा ना ठीक अछि तेणु तापमात्रा मुख्य पॉइंट तेणु देखा कौन दे पृथ्वी पृष्ठ रे जीवन को प्रभावित करने
अर्थात करथिबा कारक गुडीक मध्य रे तापमात्रा मुख्यतः बा मुख्य पॉइंट जाके जीवन धारण पई अर्थात गोटे जीव जंतु बची रहिबा पई जेतिक तापमात्रा आवश्यक पृथ्वी रे सेतिक तापमात्रा अनुभूत होछि ठीक अछि अधिक नहि किबा कम नहि किंतु पिला माने एबे जेहेतु हमर परिवेश रो संतुलन बिगड़ी जाउछि तेनु हम देख पिला माने एटा वर्षा दिन रे भी हमर निश्चित रूपे सब दिन जें हमर वर्षा हुए एबा होउ नहि कोन होछि तापमात्रा जेहेतु हमर परिवर्तन होछि जलवायु परिवर्तन होछि जा फलर के हमर पानी पाग रे मध्य अनियमितता देखा जाउछि ठीक अछि एटा होछि प्रथम पॉइंट तापर पॉइंट पिला माने कोन अम्लजनयुक्त वायु मु प्रथम रु कहै छी हमहु श्वास क्रिया करबा पई कोन दरकार वायु दरकार अच्छा वायु हम जानै छथि एक गैसीय मिश्रण जो तरीका हमर आम पई मुख्य कोन दरकार अम्लजन दरकार ठीक अछि त हम पृथ्वी रे अम्लजनयुक्त वायु हि देखबा को मिले जा फल रे कि कोन है छी जीव जगत एहि अम्लजनयुक्त वायु को ग्रहण करै श्वास क्रिया करि परथि एवं एटी बंचिबा को सक्षम होती ठीक अछि अच्छा आउ जीव जगत पई जेति कि वायु दरकार ता वायुमंडल रे अर्थात हम पृथ्वी रो वायुमंडल रे अछि पाखा पाखी हम हिसाब कले देखिबा 1600 किलोमीटर अर्थात पृथ्वी पृष्ठ रु 1600 किलोमीटर ऊपर को पर्यंत कोन अछि वायुमंडल व्यापी अछि ठीक अछि त सेही वायुमंडल टी हम जीव जगत पई कोन बेस उपयोगी अच्छा तापर जानिबा रक्षाकारी ओजोन स्तर अच्छा पिला माने तमे एटा बहुत आगर भी जानिथबो हमर कोन होछि सूर्य आलोक सहित केछि क्षतिकारी रश्मि अर्थात सौर रश्मि मध्ये आछि जहाँ पर हमें जानिथे पिला माने गटा नाम होछि अति बायगणी रश्मि यार कुप्रभाव कौन जदि आम मनुष्य शरीर अर्थात जीवजंतु शरीर उपर पड़ा तो चर्म कौन विभिन्न प्रकार रोग सृष्टि कर किंतु आम जो वायु जो 1600 किलोमीटर पर्यटन जो वायु व्यापी अच्छी से एभली एक स्तर अच्छी जार नाम हूँ कौन ओजन स्तर सी कौन कैसे ये अतिवायुगणी सौर रश्मि को अतिवायुगणी रश्मि जो क्षतिकारी रश्मि को कौन कैसे से शोषण करें तार भर को जहाँफल कि आम परिवेश को अर्थात आम देह आसिक से आलोक पड़े ना अर्थात ये रश्मि पड़े ना जहाँ फल कौन सी चर्म जनित रोग हमारा संभावना न था ठीक अच्छे किंतु धीरे धीरे जेहेतु आम परिवेश असंतुलित अवस्था को जाऊँ तेणु या मध्य कौन होल अर्थात गर्त सृष्टि आरंभ कला तुम न्यूज आम कौन पेपर देखु बारंबार न्यूज भी पढ़ु न्यूज पेपर कि न्यूज देखु ये ओजन स्तर धीरे धीरे कौन हो पतला हाबाक लगुच ठीक अच्छे तेनालीटा को आमको कौन हुए रक्षाकारी ओजन स्तर थी आमको कौन हुए अतिवायुगण सौर रश्मि अर्थात अतिवायुगण जो क्षतिकारी रश्मि आमको रक्षा कै ठीक अच्छे तापर पॉइंट कौन पे मैंने जल आम जानते जल ना आम बचीपरि जल अधिक हमें बचीपर ठीक अच्छे तेनाली प्रथम कही मैंने पखापाखी 70% कि समुदाय आयतन रन भाग यदि आम कह जल द्वारा पृथ्वी परिपूर्ण अच्छे अर्थात समुदाय यदि चार भाग कर पृथ्वी को तीन भाग आम कौन अच्छे जल अच्छे गोटे भाग स्थल भाग तेनाली 70% जल रही तेणु ये जल जानते पे मैंने जल आमको निहाती आवश्यक आम तृषा निवारण करने आउ जहाँ भी आम कम आम दैनन्दिन जीवन करुच्छू आम से कौन कर जल व्यवहार करुच्छ तेना जल निहाती आवश्यक तो यही जो जल आम कहे देख पे कहें 70% एत पर जल पृथ्वी व्यतीत आउ ग्रह देखा मिले ना से कौन जीवजगत बचे रही कारण जल तो निहाती आवश्यक जीवजगत अच्छा तापर पॉइंट पे कौन कहले खनिज लवण युक्त मृत्तिका खनिज लवण युक्त अच्छा आम देख पे जानी
আমার আবশ্যক যেতে সব সামগ্রী আমি করুছে কিংবা যাহা বি জিনিসপত্র আমি পাওছে বা আমি তৈরি করছে সেটা মুখ্যত কোন খনিজ পদার্থ রু আসে ঠিক আছে তো সে কোন অছি আমার পৃথিবী পৃষ্ঠরে সেগুলা গছি ভাইকে অছি হলো আউ গোটে কোন কই পারিবা খনিজ লবণ যুক্ত মূর্তিকা কোন হয়ে জীব জগত অর্থাৎ জীব জগতর বৃদ্ধিরে সহায়ক হয়ে সেটা তো আমি কইলে খনিজ যে পদার্থ যেটা মিলবা কিন্তু খনিজ লবণ যুক্ত মূর্তিকা অর্থ আমাদের জীব জগত বঞ্চিবা পাই এটা নিহাতি আবশ্যক ঠিক আছে তেমন এটা দেখা যাচ্ছে এখানে মধ্যে পৃথিবীর অর্থাৎ জীব জগত সম্ভব হয়ে পারছে ঠিক আছে আচ্ছা পিলামানে তারপর অছি পৃথিবীর গঠন আচ্ছা পৃথিবীর গঠনের কোন অছি দেখা পিলামানে পৃথিবীর গঠন আমি দেখ পিলামানে কহিলে পৃথিবী সব স্থানের সমতল নুহে অর্থাৎ কোটি পাহাড় পর্বত নদী ঝরণা মালভূমি সমতল ভূমি এগুলা সব মিশিকি রয়েছে ঠিক আছে পৃথিবী আকার তুলনায় এর উচ্চ নিচ স্থান এত ছোট যে এর আমাকে সমতল দেখা যায় যদি আমি পৃথিবী কু সম্পূর্ণ রূপে বাহার দেখিবা তাহলে মনে কর আমার এটি এটা হচ্ছে পৃথিবী এটি পাহাড় ঝরণা পাহাড় অছে এটি পর্বত অছে মালভূমি অছে সমতল ভূমি অছে চারিআড়ে অছে মনে করো এমিতি রয়েছে ঠিক আছে কিন্তু এইটা হচ্ছে কোন পৃথিবী পৃষ্ঠরে সবুটা রয়েছে এড়ুক মধ্যে আছে যেহেতু আমরা যদি বাহারিয়া দেখা সামগ্রিক ভাবে এইগুলা আমাকে কোন সমতল ভাবে দেখা যাব ঠিক আছে তেমন আকচুয়ালি দেখা গেলে পৃথিবী সমতল নয় হ্যাঁ আচ্ছা এটা সমতল কাহিনী দেখা যায় দেখা পেলে মানে আমি কবে দেখো পৃথিবীর আকার যেতে বড় তার তুলনায় যদি এইটি গোটে পাহাড় অছি তাহলে পাহাড়ের আকার অতি কোন কোচনি যেমন কোচনি নিম্ন বা ছোট যাফলে কি এটা আমাকে কোন হয়ে সমতল বলি দেখা যায় ঠিক আছে তেমন আমরা দেখিবা পৃথিবীর আভ্যন্তর যদি আমি পৃথিবীর আভ্যন্তর দেখিবা অর্থাৎ যদি আমি মনে করি এটা পৃথিবীর এমনি গাঢ় করি ভিতরকে যা এটা হচ্ছে কেন্দ্র যদি আমি ভিতরকে যা তাহলে তিনোটি স্তর দেখিবাকে মিলবা তিনোটি স্তর দেখিবাকে পাইবা প্রথম স্তরটি হচ্ছে ভূপৃষ্ঠ কোন কহিলে পিলামানে ভূপৃষ্ঠ তার ইংলিশটা হচ্ছে দি ক্রস্ট আচ্ছা ভূপৃষ্ঠ কাহা কুহাযায় দেখ পিলামানে পৃথিবী পৃষ্ঠর উপর স্তর কু ভূপৃষ্ঠ কুহাযায় অর্থাৎ যদি এটা পৃথিবী হয় তার এই উপর স্তরটা আমার কোন হচ্ছে ভূপৃষ্ঠ এটি মু লেখুছি ভূপৃষ্ঠ ঠিক আছে অর্থাৎ পৃথিবীর উপর স্তরটি বা পৃথিবী পৃষ্ঠর উপর স্তরটি আমি ভূপৃষ্ঠ বলে কইবা ঠিক আছে আচ্ছা তো এইটা কোন হয়ে সাধারণত আমি দেখিবা এটা হচ্ছে উপর স্তর মু লেখুছি শর্টরে লেখুছি তুমি মানে বহিলে মধ্যে দেখলে জানিপারিব এটা হচ্ছে কোন পৃথিবীর উপর স্তর যদি আমি দেখিবা কোটি স্থল ভাগরে দেখিবা তাহলে এটা পাখাপাখি 35 কিলোমিটর 60 কিলোমিটর পর্যন্ত রয়েছে অর্থাৎ যদি স্থল ভাগরে দেখিবা তাহলে 35 কিলোমিটর রু 60 কিলোমিটর পর্যন্ত ব্যাপী রয়েছে অর্থাৎ দেখ আমি কহিলে উপর স্তরটা যদি আমি এইটি মনে করি এটা আমি স্থল ভাগ অর্থাৎ মাটি স্থান দেখিলে মাটি কিংবা পাখা পর্বত জায়গা দেখিলে তাহলে ভিতরকু প্রায় কেতে 35 রু 60 কিলোমিটর পর্যন্ত এই ভূপৃষ্ঠটা ব্যাপী রয়েছে ঠিক আছে যদি আমি এটি জল ভাগরে দেখিবা তাহলে কোন করিবা যদি আমি একু জল ভাগরে অনুধ্যান করিবা তাহলে এটা পাখাপাখি কেতে 10 কিলোমিটার পর্যন্ত ব্যাপী রয়েছে ঠিক আছে অর্থাৎ জল ভাগ মনে করা আমি সমুদ্রর তার বটম এরিয়া বা তার পৃষ্ঠতলর তল পৃষ্ঠতলরু দেখিবা তাহলে পাখাপাখি কেতে 10 কিলোমিটার তলকু ভূপৃষ্ঠ রয়েছে বুঝিলা পিলা মানে আচ্ছা তারপরে এইথিরে কোন হচ্ছে জীব মানকর বঞ্চিবা পাই জীব
बंचिबा पाई अर्थात जीवजगत बंचिया पाई अत्यावश्यक अत्यावश्यक सामग्री एही स्तर रे मिले एही स्तर रे मिले जेमते आपन को कहबा जल मृत्तिका खनिज लवण एडा सब कोन होए एही भूपृष्ठ रे मिले ठीक अछि अच्छा पिला माने तापर हमर को कहबा द्वितीय पॉइंट हो छि जेमते भूपृष्ठ वाला ता भीतर बा कोन वाला देखिबा भूमध्य कोन कहले पिला माने डबल पॉइंट बा द्वितीय पॉइंट भूमध्य तार इंग्लिश ता हो छि मेंटल कोन कहले पिला माने मेंटल ठीक अछि अच्छा भूपृष्ठ जेहेतु ऊपर स्तर ताला ता भीतर को थियो मेंटल स्तर अच्छा पृथ्वी भू पृथ्वी रो भूपृष्ठ भूकेंद्र मध्य अंश को भूमध्य कह जाय देख पिला माने एईटा जदी हम गोटे मन कर एटी गोटे लेयर नबा आ गोटे इमु गोटे लेयर दे ताले एईटा होचो एईटा के भूपृष्ठ एईटा होचो हम केंद्र माने भूमि रो केंद्र बा पृथ्वी रो केंद्र माने भूकेंद्र ताले ए जो मझि स्तर टिको अर्थात एउटा के जदी भूपृष्ठ रहिला कोन कहते एटी ताले मनकर एटा होती भूकेंद्र ताले ई मझि स्तरटा को कोन कहबा मेंटल बा भूमध्य ठीक अछि न अचेत हम कहबा भूपृष्ठ रो भीतर अंश को हम कहबा मेंटल कहबा ता परे जाय के अछि भूकेंद्र अच्छा एहा भूपृष्ठ रो प्राय 2900 किलोमीटर पर्यंत देखि अछि केते 2900 किलोमीटर ठीक अछि ताले एटा को हम लिखि परबा भूमध्य अच्छा ए जो मेंटल स्तर टी साधारणत लोहा मैग्नीशियम और सिलिकॉन द्वारा गठित कौन कहले मु लोह मैग्नीशियम आगे कौन कहले सिलिकॉन सिलिकॉन द्वारा गठित बुझा लगला माने कोन कहली एई जो भूमध्य स्तर डी लोह मैग्नीशियम और सिलिकॉन द्वारा गठित अच्छा तापर कोन कहले एई जो भूमध्य स्तर डी कोन होई पिला माने अत्यधिक चाप एवं ताप सेटा अनुभूत होय अर्थात अत्यधिक परिमाण रे तापमात्रा थाए आ चाप मध्यम बहुत परिमाण थाए जा फलर के कोन कहबा अत्यधिक चाप ओ ताप जोगु कोन हुए एठारे जो कठिन शिला स्तर देखा जाए अर्थात जो शिला स्तर देखा जाए सेटा कठिन अवस्था न थाए तो कोन हैता आइदर एटा अर्ध तरल नले तरल साधारणत एटा अर्ध तरल तरल अवस्था रे देखा जाए तो शिला स्तरटा केमि थाए शिला स्तरटा अर्ध तरल अवस्था रे थाए बुझला कोन कहि पिला माने अत्यधिक चाप और ताप जो शिला स्तर कौन हुए अर्ध तरल अवस्था रे थाए ठीक अछि तापर देखियो पिला माने भूकेंद्र अच्छा पृथ्वीर केंद्र भाग को भूकेंद्र कह जाए तो एटार कौन हुए पिला माने भूकेंद्र अर्थात दि कोर पृथ्वीर केंद्र अंश एटा होची पृथ्वीर केंद्र अंश अर्थात पृथ्वीर केंद्र अंश को भूकेंद्र कह जाए एटा तृतीय पॉइंट एहा साधारणत लोह और निकेल ले गढ़ा लोह ओ निकेल रे गढ़ा ठीक अछि पिला माने लोहा निकल रहे बढ़ा यार ये भू केंद्र जो भी आरंभ है जी तार ऊपर अंश टी कौन हुए और अर्ध तरल अवस्था रे थाए कारण जेहेतु से भू मध्यम लागी गिरो छि ताप आ चाप मध्य ता ऊपर पड़ थिबो तो सेटा अर्ध तरल अवस्था रे थाए केंद्रटा किंतु कठिन थाए ठीक अछि तेनो हम कहि परबा
ऊपर अंश अर्ध तरल आ केंद्रटा कोन हुए अर्थात भीतर अंशटा कोन कठिन था। ठीक है पिला माने अच्छा एठारे तापमात्रा प्राय के देखा जाए 4000 डिग्री सेल्सियस बुझेला त एई गुडे के होचा हमरा कोन जो हम कहले प्रथम में भू पृष्ठ तापर कहले भूमध्य तापर कहले भू केंद्र त एई भली भाबे हमरा कोन होई पृथ्वी को पृथ्वीर गठन बा पृथ्वी को तीनटी भाग रे व्यक्त कराय छी गोटो होचे भू पृष्ठ भूमध्य केंद्र। ठीक अछि त पिला माने आज जहां पढेले तमन बेटा ध्यान पूर्वक पढिबो घरे आ के प्रैक्टिस करिबो त हम पूर्ण देखिबा कोन परवर्ती क्लास रे हम पृथ्वीर आ गोटे उपादान जोडा हम कहितले प्रथम रो वायुमंडल तब से हम पढिबो। ठीक अछि पिला माने जहां डाउट थिबो ताको नोट कर रखि देबो हम पछले ताको प्रथम आलोचना करिबा तापर जाके हम परवर्ती पाठ पढिबा। ठीक अछि त आज पे क्लास टु हम एतिर रखिबा आसंता क्लास रे पुनी देखा हुआ तो सेतल पुनी आउ किछ नुवा पाठ पढिबा। ठीक अछि आज पे एतिर रहौ छी वंदे मातरम।